अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आसिम सोहेल और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। दोस्तों, सर्दियों का मौसम चल रहा है तो बहुत से लोगों को नज़ला ज़ुकाम, छींकें और खांसी ने तंग कर रखा है। तो इसके लिए एक छोटा सा आसान सा इलाज आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। तो प्यारे दोस्तों, ये 3 चीज़ें आपने लेनी हैं जिनमें पिपली पाउडर, मुलट्ठी पाउडर और सौंठ का पाउडर शामिल हैं। ये तीनों चीज़ें बराबर मिकदार में लेकर इनका अलग अलग पाउडर बनाकर फिर आपस में अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। इसका 1 चम्मच पाउडर 1 गिलास पानी में डालकर हल्की आंच पर पकाएं और जब पानी आधा रह जाए तो उतार कर छान कर इसमें 1 चम्मच शहद मिला लेना है। ये रोज़ाना रात को बनाकर चाय की तरह पिएँ। मेरे अल्लाह ने चाहा तो इसके इस्तेमाल से आपकी बलगम भी खारिज होगी और नज़ला ज़ुकाम और खांसी भी इससे ख़त्म हो सकती है। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की छोटी सी वीडियो। उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी। मज़ीद इस तरह की वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में दिए गए बेल आइकन के बटन को भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। दुआ में याद रखिएगा। जज़ाकल्लाहु खैरा।